हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल विनोद बाइक रिपेयर। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे पल्सर 180 जो कि UG4 2009 और 10 मॉडल की वायरिंग कंप्लीट वायरिंग हार्नेस। इसका आप MRP देख सकते हैं और ये रही फ्रेंड्स, इसमें स्विस कंपनी की है। ये है इसकी वायरिंग पल्सर 180 UG4 2010 और 2009 और 10 मॉडल की। ये इसका पार्ट नंबर है DJ201205। ये इसका पार्ट नंबर है फ्रेंड्स, आप दोबारा देख सकते हैं DJ201205। और ये स्विस कंपनी की है। और इसकी जो CDI है फ्रेंड्स, ये एक 4 वायर की है और एक 2 वायर की है, तो सिर्फ ये 2 ही सॉकेट की है CDI की। और यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि जो भी वीडियो हम बनाएं वो आप तक पहले पहुंच सके। धन्यवाद।